नमस्कार दोस्तों, नौकरी ज्ञान यूट्यूब चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज दोस्तों हम इस वीडियो में जिस जॉब की बात करने वाले हैं वो आप थंबनेल पे देख पा रहे होंगे। सेंट्रल रेलवे में जो जॉब निकली है, जो टोटल पद हैं 1396, भिन्न भिन्न पदों के लिए भर्तियाँ निकली हैं, तो उनके बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस में बात करते हैं। दोस्तों इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो भी चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि जॉब्स का कोई भी अपडेट आपसे मिस ना हो। तो चलो दोस्तों शुरू करते हैं वीडियो को बिना टाइम ख़राब किए। तो दोस्तों ये जैसे आप सेंट्रल जो रेलवे है उसकी वेबसाइट खोलेंगे तो उसमें ये पृष्ठ आपके सामने आ जाएगा। अदरवाइज़ मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, आप जैसे ही लिंक पे क्लिक करेंगे ये पेज अपीयर हो जाएगा। तो दोस्तों ये वीडियो जैसे आप देख चुके होंगे, ये वीडियो बोलूँ मैं, इस जॉब के बारे में आप देख चुके होंगे। तो इसके बारे में मैं आपको बता दूँ, जैसे जो आपको इन्फॉर्मेशन मिली है वो अभी तक क्लियर है नहीं, तो उसके बारे में आपको अच्छे से बता देता हूँ। जैसे अलग अलग है, जैसे इसमें है टोटल 43 मैकेनिकल के लिए, मैकेनिकल CDO LTT के लिए 90 और DSL CLA के लिए 23। ये देखिए ट्रैक्शन के लिए 104, ये इसमें पोस्ट बताए गए। इलेक्ट्रिकल के लिए टोटल 108। नीचे चलते हैं, TRS CLA के लिए 220, पर्सनल 15, कॉमर्शियल 170। नीचे ये है सिविल के लिए हैं 341 पोस्ट और SNT के लिए 241 पोस्ट और लोको के लिए 41। टोटल हैं 1396। दोस्तों ये जैसे आपने ये इन्फॉर्मेशन देख ली हो या ये नोटिफिकेशन पहले देख लिया हो, तो इसके बारे में बता दूं, ये जो रिटायर लोग हैं उनके लिए हैं, ठीक है। ये फ्रेश लोगों के लिए नहीं है। अभी मैं आपको ये सब्जेक्ट दिखा देता हूं ताकि आप लोग अंधेरे में ना रहें, क्योंकि ये जैसे आपको वीडियो दिखाया गया है कि सेंट्रल रेलवे में जो वैकेंसियाँ निकली हैं वो किन के लिए हैं। हालांकि ये जैसे पहले जिन लोगों ने वीडियो दिखाई, क्योंकि 8 तारीख का ये नोटिफिकेशन आउट है, तो देखिए दिनांक 8/6/2018, तो उसमें बताया गया था आपको कि जैसे सेंट्रल रेलवे में वैकेंसियाँ निकली आपके लिए तो आप उनके लिए अप्लाई कर दिए। तो उनके लिए मैं आपको सब्जेक्ट दिखा दूँ किन के लिए हैं ये। तो ये है सब्जेक्ट, देखिए, री एंगेजमेंट ऑफ रिटायर्ड स्टाफ ऑफ मंथली रिम्यूनरेशन बेसिस इन एक्सीजेंसीज ऑफ सर्विस ऑन मुंबई डिवीज़न। तो ये मुंबई डिवीज़न में जो रिटायर हो चुके हैं उनके री एंगेजमेंट के लिए, मतलब जो जिस विभाग से रिटायर हुए हैं उसी विभाग में उनकी नौकरियां निकली हैं, उसके लिए हैं, ये आपके लिए नहीं है, ठीक है। अगर आप रिटायर हैं तो ये आपके लिए हैं, अदरवाइज़ फ्रेश कैंडिडेट्स के लिए वैकेंसियाँ नहीं हैं, ठीक है। दोस्तों चलो मैं आपको बता दूं, जैसे जो बंदा SSE जैसे फिटर है, चलो मैकेनिकल में फिटर कारपेंटर की है, निकली हैं 40 और 2। जो बंदा जैसे मैकेनिकल में फिटर से रिटायर हुआ है तो उसके लिए 40 वैकेंसियाँ हैं, ठीक है। उसी में री एंगेजमेंट के लिए, मतलब जिस विभाग से वो रिटायर हुआ है उसी विभाग में उसी के लिए वैकेंसीज़ हैं। तो ये वैकेंसीज इसके लिए नहीं है, फ्रेश कैंडिडेट्स के लिए। तो ये मैं आपको बता दूं, इसके लिए जो एज है वो 65 से पहले जो रिटायर हुए हैं उनके लिए है। जैसे मैक्सिमम अपर एज लिमिट फॉर री एंगेजमेंट इज़ 65 ईयर्स, ठीक है। नो री एंगेजमेंट एम्प्लॉय शुड कंटिन्यू इन सर्विस बियॉन्ड 65 ईयर्स ऑफ एज। 65 साल से ज़्यादा इसके लिए कंटिन्यू नहीं कर सकते, ठीक है। तो यही बताया गया इसमें। 22 तारीख इसकी लास्ट डेट है, ये बताया गया। द स्कीम इज़ वैलिड अप टू 1/12/2019 तक। तो इसमें आप देख लीजिए, ये सारा आप पढ़ सकते हैं। हालांकि मेरा मेन फोकस इस वीडियो को डालने का ये था कि जैसे आपको मतलब एक तरह से गुमराह जो किया जा रहा था। मैंने एक वीडियो देखी तो उसमें बताया गया था कि जैसे ये सेंट्रल रेलवे में जो वैकेंसियाँ लिखी हैं उनके बारे में, तो इसके बारे में आपको करेक्ट इन्फॉर्मेशन दे दूँ। ये फ्रेश कैंडिडेट्स के लिए नहीं है, जो रिटायर हुए हैं उनके लिए ही हैं। और इसको आप देख सकते हैं, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दूंगा, आप वहाँ से इसको अच्छे से देख सकते हैं। तो इसकी जो लास्ट डेट है वो है 22/6/2018, 22 जून है, और इसको 22 तारीख तक आप भर सकते हैं अगर आप रिटायर्ड कैंडिडेट हैं तो, ठीक है। ये ड्यूटी आवर्स बताया गया है, ये आपके काम की चीज़ है नहीं, ये लगने के बाद आपको पता होगा। हालांकि जो कैंडिडेट रिटायर हुए हैं उनको पता होगा उनका ड्यूटी आवर क्या है, क्या कुछ नहीं है, तो इनमें ये कुछ देखने की ज़रूरत नहीं है। और आपको अगर डिटेल्स में देखना है तो आप सेंट्रल रेलवे की जो वेबसाइट है उसको विजिट करके आप देख सकते हैं। अदरवाइज डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक दूँगा उसको आप जैसे ही क्लिक करेंगे वो आपको इस पेज पर ले जाएगा, तो आप वहाँ से जाके इसको देख सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही था। मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तो आज के लिए इतना ही। तो दोस्तों इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें ताकि उनको भी पता लग सके कि सेंट्रल रेलवे में जो वैकेंसियाँ निकली हैं वो फ्रेश कैंडिडेट्स के लिए नहीं हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियोस को इन्फॉर्मेशन वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें ताकि इस वीडियो का पर्पज़ पूरा हो सके, लोगों को पता चल सके कि ये जॉब्स किसके लिए हैं। दोस्तों थैंक यू वेरी मच वीडियो देखने के लिए।